हाँ जी, ਆਪਾਂ मोटर स्टेटर किमें चैक करना। ये एग्जैस्ट फैन की जी मोटर ਉਹਦਾ स्टेटर है ये रिवाइंड कराया जी। इन चैक किद्दां करना आ तुसीं इदां एक लाल काली कॉमन कर लेनी आ ते उस तो बाद इदां तुसीं लगा के देखना दूजी लाल नूं ये चल गया जी, कॉयल सही आ। इदां ही काली नूं लाना, ये कॉयल सही आ। इदां ही तुसीं इत्थे ला के शॉर्ट चैक कर लेना तो शॉर्ट नहीं आ रहा तो यदा मतलब है भी एक कॉयल अपनी बिल्कुल सही है जी। इदां स्टेटर चैक कर लईदा जी।